ये मोटी महिला पुलिस की ट्रेनिंग के दौरान अपने आंखों के ऊपर आंख बनाकर खर्राटे लेकर सो रही थी, लेकिन ट्रेनिंग देने वाले ऑफिसर को इसकी भनक लग जाती है और वो उस मोटी के पास जाकर सभी को डांटते हुए उस मोटी की तरफ इशारा करता है और उसके आंखों के सामने अपने हाथों को हिलाकर चेक करता है, लेकिन वो मोटी अभी भी खर्राटे ले रही थी। तभी वो ऑफिसर उसकी बनाई हुई आंखों को धीरे से मिटा देता है। अब उस मोटी को पता चल गया था, लेकिन वो अभी भी उस ऑफिसर को मूर्ख बनाते हुए अपने आंखों को नहीं खोलती और उससे कहती है कि मुझे सब कुछ दिख रहा है। अब वो ऑफिसर गुस्से में आ जाता है और उसे ब्लैक बोर्ड साफ करने को कहता है। तभी वो मोटी उठकर खड़ी हो जाती है और बंद आंखों पर ही ब्लैक बोर्ड के सामने चली जाती है। अब वह ऑफिसर उसके आंखों के सामने डस्टर दिखाता है, पर मोटी उस ऑफिसर के हाथों को ही पकड़कर ब्लैक बोर्ड को साफ करने लगती है।